Welcome, first of all, you're coming in the weather, you're coming on Sunday, that means everyone is serious. And I hope you had your lunch or you're going to have lunch. So I think I take not more than 30-40 minutes to say what I want to. But I don't know what to say. So I want to answer this question, ma'am. So what are the questions you have in your mind before I come to talk to you? Yes, ma'am. That means 11th mein hai bachche, yes. Right? Everyone is in 11th. Good. Okay, fine. Very valid question. Any other thing which is there in your mind? We might not meet ever in our life, so we may. But I want to answer questions which is there, so it will make my talk very focused. Otherwise, I'll just go on. Same situation, obviously, sir. Waiting, sir. After 10, humanities, commerce, science, इसके बाद क्या करना है या फिर करना भी है कि नहीं करना है? Why? Sir, anything else? जाके दिमाग में है? Sir? Yes, very good question. And I have one question. किसने अगर mindset कर लिया कि करने के CA करना है? Commerce. After clear all the exam, if for some reason उसने final exam crack नहीं कर रहा है, what are the similar level of thing ताकि वो उसमें turn हो जाए कि नहीं ये नहीं हुआ तो ये हो सकता है. Then CA is a very difficult subject. लेकिन उस CA के पहले क्या करेगा? It will after इसमें commerce में of course और फिर भी बाम जो कुछ कर पाया कि इसका भी काम आया कि नहीं यूज तो किया है ताकि और बाकी ज्यादा भी humanities, commerce, या humanities वाले भी हैं यहाँ पे? Okay, बोलना था ना humanities. या आपका question कोई? अभी तो सब खाली commerce वाला question हो रहा है. आपका भी? What do you want to do? मैं generalism. Okay. Commerce. तो आपका humanities भी है. Humanities plus BNC. Okay, good. commerce plus computer science, then BCA. Well, what is the future? BCA. Okay, fine. Very interesting. Good. So I know now. Sir. Yeah. I have a question. Like it's similarly partner. It's a question that has been asked as first person whoever asked it. My question is that my sister wants to do BBA, right? But what if like BBA? She wants to do BBA. But what if like she has 2 years, like she is in 11th now, what if in these 2 years
she gets to know more about different streams in the same field and she finds it more interesting in the other one. So is there any common gap? What I want to say is that अगर हम शुरू से डिसाइड नहीं करते और बीच में मे बी हम 12th में जाकर डिसाइड करते विल इट अफेक्ट आवर प्रिपरेशन इन दिस टू इयर्स. ओके गुड थैंक यू. आपका रह गया ओके थैंक यू. व्हाई आई से थैंक यू बिकॉज़ इट हैज मेड माय टास्क वेरी इजी. अदरवाइज आई वुड बी गिविंग एन आंसर टू अ क्वेश्चन व्हिच आई डिड नॉट नो राइट. So before I say something, I would also like to introduce myself. My name is Rajiv Rai. I'm in the teaching and coaching industry for the last 25 years, primarily starting from Banaras with IIT BHU, IIT Dhanbad, and IIT Lucknow and so many other places. I am primarily CAT, GRE, GMAT, UPSC, IAS and career counseling, SAT, etc. I am an expert, yet before becoming an expert, I am also a parent. Right? So the questions that you are asking, I also face the same dilemma about 2016 onwards, right? My daughter did it in 2015, son in 2017. I had the same thing, and that is why I had come from Banaras to Delhi for higher studies of the children. But the cities were not there, I'm talking about 2010-11. But so as of now, my daughter is a doctor at Safdarjung Hospital, अगर आप नाम सुने होंगे. My son is an engineer at DTU, अगर नाम सुने होंगे. पहले उसका नाम दिल्ली कॉलेज इंजीनियर था. और मेरी एक और डॉक्टर है, वो जज है, राइट, एडिशनल जज है. नेम मत पूछिएगा बिकॉज इज नॉट प्रोफेशनल इन लॉ. अब द सेम क्वेश्चन आई वॉज आस्किंग इन क्लास 11, यार करना क्या है, ठीक है. But I was also sure, I was also not sure, because I was teaching the best students in India, but when it came to me, I did not know what were the interests of, it is very difficult to find out. But I was sure ki agar 10th ke baad 12th ke beech mein aisa karna PCMB to lena hi lena agar tumhara interest hai. But at the same time, because I was in that profession, इंग्लिश स्ट्रॉन्ग रखना और कौन सही रखना, बिकॉज अल्टीमेटली आप ये जितनी बातें बोल रहे हैं, 10th इज वेरी जनरल. 10th के बाद जो 12th का रास्ता होता है, 11th यहां आता है, ठीक है. वी आर टॉकिंग बेसिकली अबाउट कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज, बायो ले लिया तो डॉक्टर वाला, PCM, PCB, right? ये जनरली बीटेक की तरफ एम करते हैं, ये डॉक्टर की तरफ एम करते हैं, ये लोग का फील खुला रहता है. बट आई एम टेलिंग अबाउट इवन दीज पीपल, ये जो बने हैं, ये डॉक्टर बनी है, आज ही कल की बात हो रही थी, कहने की मजा नहीं आ रहा है, आई एम थिंकिंग ऑफ चेंजिंग. उन्हें क्या करना है, कहते यूएस जाकर देखेंगे. Right. I may not do graduation, post-graduation from here. I'm going to migrate. ये जनाब बोल रहे हैं, I'm thinking of giving up engineering. बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है, बहुत fluctuation होता है. He has got a job of about 40 lakhs plus, but still he says कि बहुत नहीं है. तो he is saying कि I'll take GRE exam. वहाँ जाकर फिर रिसर्च करेंगे. जैसे साहिबा ये IAS की तरफ एम कर रही हैं, ठीक है, because they are all 25-26 years old है. तो कोई पॉइंट हम क्या कह रहे हैं कि वेन दीज पीपल एट 24-25 ईयर्स ऑफ एज, दे आर स्टिल इन अ स्टेट ऑफ फ्लक्स, राइट. नो वन कैन श्योर एज अ पेरेंट और अ टीचर कि व्हाट इज द ट्रू थिंग. बट अगर ऐसी कंफ्यूजन है तो फिर हम लोग यहां बैठे क्यों हैं और हम बात क्यों कर रहे हैं.
बात हम दूसरी कर रहे हैं दैट फॉर ऑल दीज एग्जाम्स वेदर अब ये सबको एग्जाम्स को देखो तो वी आर टॉकिंग अबाउट CUET, we are talking about CAT, we are talking about IAS, we are talking about JRE, we are talking about CLAT, ठीक है? All of these entrance exams, and you are very lucky. Why I am saying very lucky? If anyone in this class was getting 80-90%, life खराब हो जाती. Why? Because Delhi admission नहीं होता. It was so cutthroat, right? एंड इवनिंग क्लास करेंगे फिर इवनिंग कॉलेज करो एक्सेट्रा बहुत ही प्रॉब्लम था बिकॉज पहले के मार्क्स थे इट वॉज जस्ट लाइक योर बॉडी टेम्परेचर रीडिंग 99, 98.5, 100 तो यू वुड बी ऑलवेज स्ट्रगलिंग बिकॉज देर वॉज लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन द बोर्ड बिहार बोर्ड यूपी बोर्ड CBSE बोर्ड ICSE बोर्ड केरला वाले तो 97 सुपर स्टार्ट करते थे परफॉर्म करना एंड दैट इज वाई परहैप्स द बीसी और बी यू श्री योगेश्वर ने ये चीज को लाया कि पहले दिन ज्वाइन करने बोला कि आई विल डू एंट्रेंस टेस्ट विच इज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ये तो पहली बात ये है कि आज के तारीख में इवन इफ यू आर गेटिंग 80% इन योर 12th एग्जाम इट इज वेरी गुड बिकॉज यू स्टिल हैव अ सेकंड अटेम्प्ट एंड यू हैव अ फ्यूचर अहेड ऑफ यू बट साइड बाई साइड एंड दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू आंसर Don't be concerned about this too much. There is no difference between 12th commerce and 12th humanities. There is no difference. Because ultimately, unless you are totally convinced as of now, that well, you have to do BCom and then you will be going for CA or you have to be in that area. This and this is the same. Why? Because in the CUET exam, or these people have more scope than this unless you are totally convinced you have to do BCom and then after you are going for ICWA, CFA or CA ka exam mein aap kar rahe hain. अगर नहीं श्योर है देन ऑल्सो डोंट बी टू फ्राइटेड बी 12th में कॉमर्स 12th में ह्यूमैनिटीज या 12th में PCM इज ऑल द सेम व्हाई बिकॉज द रियल एंट्रेंस टेस्ट विल बिकम आफ्टर विल हैपन आफ्टर क्लास 12 राइट 12th के बाद आपका इसमें नीट हो जाता है वी विल नॉट टॉक अबाउट दैट इसमें बीटेक हो जाता है सॉरी आईटी का एग्जाम आईटी जेईई हो जाता है एंड इफ यू आर वेरी श्योर सर कि आपको कंप्यूटर्स ही करना है आई वुड से ऑप्ट फॉर पीसीएम व्हाई आई एम सेइंग दैट यू मे हैव योर ओन आइडियाज आई डू नॉट नो फुली व्हाट यू वांट टू आस्क बट गेटिंग अ बीटेक डिग्री इज मच इजियर देन अ बीसीए बिकॉज BCA वहां जहां पर 3 years का कोर्स है BTech 4 years का कोर्स है सो यू वी विल टॉक आफ्टर दिस क्लास और सम टाइम लेटर व्हाट इज योर थॉट प्रोसेस आई डू नॉट नो एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम बट यूएस में या हम लोग यहां देते हैं व्हेन यू आर अप्लाइंग फॉर कंपनीज दे स्पेसिफिकली मेंशन BTech और BCA कंप्यूटर साइंस बट अगर वो बाहर जा रहा है तो उसको 1 साल का ब्रिज कोर्स करना होगा BCA के बाद प्रॉब्लम आ जाता है ठीक है बिकॉज इट इज अ 3 year degree कोर्स 4 year US में मांगते हैं और इंडिया में कंप्यूटर्स का उतना स्कोप नहीं रहता बाहर है अल्टीमेटली व्हेन दे आर गोइंग आउटसाइड एंड दे आर गोइंग फॉर वीसास तो दे विल नॉट बी एबल टू सिट फॉर GRE एग्जाम क्योंकि GRE वाले 10+2+4 मांगते हैं तो ये छोटा छोटा हम आपको डिटेल्स देते जाएंगे बीच में आपको मालूम होना चाहिए नाउ आफ्टर कॉमर्स ह्यूमैनिटीज और PCM नो मैटर व्हाट यू टेक And I'm saying this पूरे होशो हवास में बोल रहे हैं इट डज नॉट मैटर इन वॉट यू आर डूइंग द ग्रेजुएशन आई विल गो टू दैट एक्सटेंट वाई बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल जो चैलेंज है ये CUET का कोर्स का चैलेंज है और ये CUET वाई इज इट वेरी इंपॉर्टेंट
not because it will decide your branch or etc. अभी आपके life में केवल one thing should be very clear that you have to get into a good college. Not which course you are going to pursue. अगर आपका बच्चा top 3, 4, 5 colleges, जैसे जो BGMC मानी है, for example, you should only be targeting Jamia or IIMC. CDS should have mass communication. कौन था BGMC बता? कौन था BGMC? कौन पूछा था? अभी अभी थी BGMC जर्नलिज्म करना है. हाँ, that is BGMC. ठीक है. इसके अलावा सोचिएगा भी मत. एकदम मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ. इट इज वेरी गुड. बट हाउ आर यू एज अ पर्सनैलिटी, हाउ फ्रेंडली आर यू इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, हाउ इज योर एक्सप्रेशन, बहुत पर्सनैलिटी ड्रिवन होता है जर्नलिज्म. जर्नलिज्म और लॉ जो है, डिग्री डज नॉट मैटर टू मच. इफ यू आर अ गुड लॉयर, डज नॉट मैटर. ठीक है. बट इफ यू आर शाई बाई नेचर, आप आर्टिकुलेट नहीं है, नहीं कर पाते हैं, तो डोंट ऑप्ट फॉर जर्नलिज्म और डोंट ऑप्ट फॉर लॉ. ठीक है. तो ऑल प्रोफेशंस आर गुड, बट यू द पर्सनालिटी कंपोनेंट ऑफ द प्रोफेशन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. एक 100 रुपया रोज वाला भी लॉयर होता है और एक 10 लाख रुपया पर हाफ एन आवर वाला भी लॉयर होता है. अब ये बहुत कंजर्वेटिव फिगर दे रहे हैं आपको. कई लॉयर्स हैं उनका 100 करोड़ का टर्नओवर है सालाना का. ठीक है. सो इस बात को समझिएगा. सो व्हाट वी आर टॉकिंग इज एंड व्हाई आई एम सेइंग a good college is more important. Why am I saying that? हम क्यों बोल रहे हैं college important है? कुछ idea? Placement अच्छा होता है? नहीं. Means faculty होता better होता है? नहीं. यहाँ पे बैठे किसी को ये जाती को नहीं मालूम होगा कि sense को कौन पढ़ाता है? या जेएनयू में कौन पढ़ाता है? Their education style is different. हैं? Their education style is different. Nothing. कुछ हद तक केवल एक चीज अच्छा होता है कॉलेज का जो आपको था. योर सन एंड डॉटर विल गेट अ गुड कंपनी. मैं आपको स्पष्टता करता रहा हूँ. पेरेंट्स का रोल 25%, टीचर्स का रोल 25%, बाकी जो रोल 50% होता है That is for peer group, friends. अच्छे कॉलेज का जो ट्रेडिशन होता है और इसको किया और की बोले नेटवर्किंग. My son sat for the interview और इंटरव्यू हुआ ही नहीं बिकॉज जो इंटरव्यूअर था वो दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग का था. और कौन पढ़ा रहे हैं और वो कैंटीन में वो पढ़ने वाला, ये इंटरव्यू हो रहा है 40 साल की नौकरी का. तो पीपल एसोसिएट ब्रांड यार वहां से होगा तो अच्छा ही होगा. नॉट बिकॉज ऑफ टीचर्स, बिकॉज वहां पे जैसे वेस्ट इंडीज की टीम थी 70s-80s में, 4 फास्ट बॉलर थे, कैप्टन का कोई रोल ही नहीं था. माइकल गोल्डिंग, गार्नर, रॉबर्ट्स और मेलकम मार्शल देखते थे और सब लोग आउट कर देते थे बैट्समैन 200-300 रन जीत जाते थे. अगर उस एरा को आप जानते हो तो ठीक है. उसमें कैप्टनसी का क्या रोल है? वो तो किसी बॉल किसी भी टीम में बॉलर होते परफॉर्म करते. सिमिलरली जो इंडिया में जो हवा बना रखे हैं आईटीज का और बीटीयू का, इसका इट इज नॉट बिकॉज वहां पढ़ाई अच्छी होती है. 2 साल से तो हमारे बच्चे स्कूल नहीं गए, कॉलेज नहीं गए. ठीक है. लेकिन प्लेसमेंट 70-80 लाख का हो गया, 40 लाख का हो गया, पढ़ाई की वजह से कुछ नहीं. अरे यार वहां पर सब अच्छे ही होते हैं. ये लोग हम देखे हैं अपने आज से 17-18 घंटे केवल बैच के टीम्स में पढ़ते हैं. तुम ये कर रहे हो, अच्छा ऐसा है, हम जा रहे हैं सोने, हम 4 बजे सो उठेंगे, तब तक तुम ये काम कर दो. अब हम किसकी बात कर रहे हैं? प्रोजेक्ट वर्क्स की बात कर रहे हैं, देखा तो हैकाथॉन्स की बात कर रहे हैं. देयर आर सो मेनी थिंग्स. अगर आपको बच्चा अच्छा कॉलेज जाता है, ही विल गेट अ गुड कंपनी. एक बात समझ जाइए, दैट इज व्हाई पेडिग्री, जैसे हम लोग शादी में पूछते हैं परिवार कैसा है, इसीलिए एडमिशन में पूछे भी कॉलेज कैसा है. It matters a lot. I will say, ये तो बहुत कम 50% बोल रहे हैं, वो बहुत. Even if you are doing BCom, you are doing BA History, you are doing BA English, या कुछ भी करिए, अच्छे जगह से करेंगे तो अच्छा फर्क पड़ता है. ठीक है.
अब अच्छा अब हम लोग कैसे सेलेक्ट करते थे, जैसे हमने खुद 2017 और 18 में सिलेक्शन पे बैठे, हम जाते थे कॉलेज में, अब वो ही वाज गेटिंग ऑल द आईआईटीज, ही वाज गेटिंग ऑल द इंजीनियरिंग कॉलेज, और डॉटर का शी वाज गेटिंग वाज ऑल इंडिया रैंक 248 था नीट में, जहां 15 लाख लोग किए थे, तो वी वर गेटिंग ऑल द कॉलेजेस। अब हम गए यूसीएमएस करके कॉलेज, वहां गए हम लखनऊ के जेएनयू गए, हम चेन्नई के कॉलेज गए, हम बॉम्बे, वहां तो कैंटीन में बैठ जाते थे, बेटा कैसा पढ़ाई है यहाँ पे, क्या हाउ द सर्जन्स मेडिसिन पढ़ाई कैसी है, कैसे कैसी है। दिल्ली के एलएचएमसी में गए फाइनल करने, लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज है, वहाँ लड़कियाँ मिली, अंकल बताइए बता रहे खाली लड़कियाँ मिली पढ़ती रही, पेशेंट की इनपुट थी खाली लड़कियाँ हैं, मेडिसिन में सब पढ़ना था, हम लोगों को वहाँ मिल गया तो वहाँ चले गए होते, तो अल्टीमेटली फीस देते देते हम एलएचएमसी मना कर दिए और जाके सफदरजंग में एडमिशन लिए। ठीक है, द पॉइंट इज कॉलेज मैटर्स, सब जगह फैकल्टी सेम है, सब जगह सिलेबस सेम है, वो सब कॉपी किया जा सकता है, दैट डज नॉट मेक अ डिफरेंस, लेकिन एक क्लास में जब अच्छे लोग बैठते हैं और दैट कॉलेज इज ओल्ड इनफ और उसकी जो एल्यूमिनाई है, अब कॉलेज का क्यों फर्क पड़ता है, एल्यूमिनाई है, सेंट स्टीफंस की एल्यूमिनाई है, इंदू कॉलेज की एल्यूमिनाई है, एल्यूमिनाई है, तो दे आर स्प्रेड ऑल ओवर द वर्ल्ड। एक राजीव गांधी के टाइम में दो स्कूल था, ठीक है, बस आप बोल दीजिए दो स्कूल का है तो आपका एक लेवल चला जाता था, प्रणव रॉय वही का पढ़े हैं, सतीश शर्मा वही के थे, राजीव गांधी वही के थे, एटसेट्रा एटसेट्रा, दो स्कूल पूरे इंडिया जो भी दो स्कूल का था सबको प्लेसमेंट मिल जाता था, ऑलमोस्ट ऐसा था। तो दैट इज वाई डोंट, मैं पेरेंट्स को बोलूंगा डोंट ट्राई टू इवैल्यूएट राइट नाउ वेदर कॉमर्स इज बेटर, ह्यूमैनिटीज इज बेटर, What I will do after graduation, मैं बता रहा हूँ अभी तक ये graduation करने के बाद भी they are taking a call। रघुराम राजन ने पढ़ा IIT दिल्ली से, फिर Harvard बाहर से MS किया, क्या किया, बाद में जाके economics बन गया after studying computer science। So don't be under the impression that you are making a life changing decision by if you are just choosing one subject over the other। Take it from me, it does not matter, because ये वाले जब exams होने लगेंगे ना CAT के IAS, क्योंकि 10 एक आप 12th में exam देंगे और उसके 3 साल के बाद दूसरा exam देंगे 101% right। Again IIT Delhi वाले तो मैं पढ़ाता हूँ, जो BTech किया हुआ है mechanical civil में वो anthropology पढ़ रहा है, but आज के तारीख में ये सब exams जो हैं, one thing has become common, whether after class 12 or after graduation, everyone has English as a compulsory, जिसको law करना है उसको CLAT देना होता है, common law admission test। Don't do law from an inferior institution, अगर law को aim करता है, but form जरूर भर देना। Class 12 के बाद लॉ का फॉर्म, इवन जो जर्नलिज्म बीजेपी का फॉर्म, हमारे कहने से 2-5 रुपए का फॉर्म आता था, जरूर जरूर देना, यू नेवर नो व्हाट किस्मत हैज इन स्टोर फॉर यू, इट विल ऑलवेज हैव। आईएएस में भी कंपलसरी है, कैट में तो है ही है, सीयूईटी में है, जीआरई में है, क्लैट में है, एंड यू नेम एनी अदर एग्जाम, जीमैट में है एक्सेट्रा। दूसरा क्या चीज हुआ, क्वांट, दैट इज मैथ्स, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड कहते हैं, नॉट थर्ड क्या होगा, एल आर सी आर ए आर जो भी कहना चाहे, लॉजिकल रीजनिंग, क्रिटिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग, और इसके बाद जीके। जीके इंडिया के एग्जाम्स के लिए कॉमन आपको मिलेगा। सो व्हाट आई एम सेइंग, डोंट आस्क दीज क्वेश्चंस एंड डोंट बी टेकिंग स्ट्रेस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम दैट यू आर मेकिंग अ लाइफ डिसीजन after class 10, because everyone is immature, people don't know, even as a father, humko as a father nahi malum hai ki I was taking the right decision or they were taking the right decision or not, hum itna confused the ki humne kaha ki tum aisa karo, bio le lo, maths le lo, hum duniya ke expert hai, theek hai, kyunki aur uska wajah kya tha, bahut simple wajah tha, kyunki 15 लाख लोग दे रहे थे जिसमें खाली
हमने जो टारगेट किया था कि टॉप 500 में आएगा तभी हमारे कॉलेज मिले, ठीक है, व्हिच वाज ऑलमोस्ट लाइक कि हम बोले हम चांद पे जा सकते हैं, थ्योरेटिकली यस बट प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल, है ना, वो बोलने की बात होती है, अरे आदमी चाहेगा तो चांद पे जा सकता, हम नहीं जा सकते चांद पे, हम वो भेज दिखा दीजिए, नहीं है पॉसिबल, थ्योरी में बहुत कुछ किया जा सकता है। वाई एम क्यों दिला दिए, क्योंकि कुछ नहीं मिलेगा तो यार कोई ना कोई इंजीनियरिंग तो मिल ही जाएगा, भूखे नहीं मरना है, क्योंकि हम लोग ने तो सारी सोचे यार पहले कुछ कर लो फिर जो ड्रीम है बाद में होना, अभी ये ड्रीम वाला चक्कर सब छोड़ दो, बैक बेंच पर रख दो, सो आई प्लेड सेफ, राइट, तो इसे दोनों ले लो और ईश्वर की दया की जो भी कह लीजिए कि इट वर्क आउट, कि आईआईटी में भी सिलेक्शन हो गया, क्लैट लॉ में भी हो गया और मेडिकल में भी हो गया, जिस आईआईटी का रिजल्ट आया रोने लगी कि हमको डॉक्टर हमको इंजीनियर नहीं बनना है, ठीक है, तो प्ले सेफ आप भी करिए, अभी जो मिल रहा है पहला आपका जो एम्बिशन होना चाहिए या टारगेट होना चाहिए ट्राई टू गेट ए गुड कॉलेज, उसका आप चयन की बीच सुनिए, वहां पे अपने आप पीयर ग्रुप जो होता है कॉलेज का हिस्ट्री एल्यूमिनाई टीचर्स एनवायरमेंट, उसके बाद बहुत रास्ते निकलते जाते हैं, इतने रास्ते निकलते जाते हैं वही कॉलेज का काम ही होता है, कॉलेज का मतलब इट इज नॉट अबाउट एसी बिल्डिंग फैसिलिटीज, वो सब तो मालिक का है, वो तो सरकार का है, वो आपको घर ले जाने को नहीं मिलेगा, घर ले जाने को जो मिलेगा इज अ नेटवर्क दैट यू एस्टैब्लिश इन द फ्रेंड सर्कल। अब ये चार लोग जो जो लोग मैथमेटिक्स पर पढ़ रहे हैं दे आर प्रिपेयरिंग फॉर जीआरई बट दे आर प्रिपेयरिंग ऑन देयर ओन, ठीक है, ये शाम को बैठते हैं ये अपना पेपर सॉल्व करते देखते तुम्हारा कितना रहा तुम्हारा कितना रहा तुम्हारे अपने आप कॉम्पिटिशन तैयार हो गया, और इसका लेवल और सीवीटी का लेवल सेम है सभी में, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, अब वो लोग साइंस के स्टूडेंट हैं मैथ्स है उनका बट दे स्टिल हैव टू स्टडी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बिकॉज व्हाट कम्स इन द कॉम्पिटिशन इज नॉट मैथमेटिक्स दैट इज क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड क्या होता है जो आपके सब्जी वाले के पास होता है, 32 रुपया किलो है 300 ग्राम को कितना होगा आप नहीं कैलकुलेट कर पाते हैं, वो छोटा सा लड़का होगा या वो लेडी होगा उसको सब मालूम है भैया ये इतना धनिया इतने का प्याज इतने का इतना इतना इतने का, हाँ करते नहीं तुम गलत बोले फिर से जोड़ो, आप अगर मोबाइल लेकर जोड़ेंगे एग्जैक्टली उतना आएगा। हाउ डू यू डू द मेंटल कॉलेज, अगर आप देखते होंगे तो आप ताजुब करते हैं, हम कई बार चैलेंज किए हाथ गलत जोड़ रहे फिर से जोड़ो, हमको लगता तो 2 रुपये ज्यादा जोड़ देती होगी, लेकिन इट वॉज एग्जैक्टली द सेम और फ्रैक्शन में सब जोड़ देते हैं, आप कितना भी उनको ऑर्डर दीजिए वो उतना जुड़ जाता है उनसे, और नो मैटर हाउ इजी है, अब 100 रुपए किलो है तो आधा किलो तो हम भी जोड़ लेंगे, ठीक है, लेकिन अगर 90 रुपए किलो है तो 300 ग्राम का या 350 ग्राम का जोड़ना भी इशू हो जाएगा, अदरक ले रहे हो या कोई भी चीज ले रहे हैं या लहसुन ले रहे हैं, हम शॉपिंग भी करते हैं पढ़ते हैं, ठीक है, मॉल वॉल नहीं जाते हमारा काम सब्जी करना होता है, तो द पॉइंट इज ये अबिलिटी जो लोग कहते हैं कि मैथ्स उनका पुअर है या मैथ्स स्ट्रॉन्ग है इट डज नॉट मैटर, ये वाला मैथ्स ये आईआईटी का मैथ्स नहीं है, आप पीएचडी भी किए होंगे एमएससी भी किए होंगे ये वाला मैथ्स का अलग होता है, ये जो इंग्लिश आती है इट इज आप एवन इंग्लिश भी किए होंगे लेकिन हो सकता है क्वांट में इंग्लिश वाले एंट्रेंस में फेल हो जाए बिकॉज वो दूसरा चीज पूछता है, ठीक है, वो एक उसमें रीजनिंग भी इन्वॉल्व होता है उसमें इंग्लिश भी इन्वॉल्व होता है, फॉर एग्जाम्पल अगर हम आपसे पूछे वॉक इज टू रन इज एग्जाम में आ गया जो हम लोग बचपन में पीएचडी की बात कर रहे हैं इंग्लिश की, ये एक क्वेश्चन बन गया इंग्लिश का, स्टूडेंट लोग कुछ आंसर करते हैं, एनीवन? टॉक, एनीवन एल्स? ओके, टॉक, साइलेंस, साइलेंस, इंग्लिश को, इसको, टॉक,
यही आ जाता है एग्जाम में जो कि आप लोग कोई नहीं आंसर कर पाया। बच्चे दोनों बैठे हुए हैं। I'm just giving a sample कि होता क्या है and why I am saying कि इसका training is compulsory after class 10 because you don't have the time। Walk और run में क्या रिश्ता है? What is the relationship? Speed, amount, quantity, कम, ज्यादा, little, more, स्मॉल, बिग, ये वाला रिश्ता है ना? अगर वॉक वन है तो रन टू होगा या फोर होगा या एट होगा, जो भी खेल ले, राइट? तो शाउट अगर दो है तो शाउट का छोटा वाला वर्जन क्या होगा? है जैसे हम बोले ना चल गए क्यों आ रहे दौड़ गए हो, तो वैसे ही हम बोलेंगे विस्पर मत बोलो, बस शाउट करो। अग्री डिसएग्री समझ में आया? क्या रिश्ता है? जो इसकी टॉक टॉक डज नॉट टेल यू वेदर इट इज वॉल्यूम इज हाई और लो। धीरे धीरे टॉक करिए या ज्यादा ज्यादा टॉक करिए, ये बोलना होगा बिकॉज अपने आप में नहीं, डज नॉट टेल व्हेदर इट इज लाउड और ये आ जाता है। आई एम जस्ट गिविंग वेरी स्मॉल थिंग, इसको एनालॉजीज बोलते हैं। आई कैन मेक 100 सच क्वेश्चंस, बहुत क्लू बनाते हैं। द पॉइंट इज दीज थिंग्स आर इंपॉर्टेंट। अगर क्लास जीके का लोग बोलते हैं हम किताब बता दीजिए, अभी पीछे क्लास कोई हम लोग टाइम से उपकार होता था, अभी होता है नहीं होता, उपकार गाइड होता था। नो, इट इज एवरीडे अफेयर। अगर क्लास में किसी को आज जैसे पेपर में आया है PMLA का फुल फॉर्म मालूम, इट इज इन द न्यूज। अगर घर में किसी के घर में पेपर आता है तो ये आंसर कर देगा, न्यूज देखता नहीं कर पाएगा, जी टीवी, इंडिया टुडे, और पूरे देश में हंगामा हो रहा है इसको लेके। एनीवन हमारी डॉक्टर प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, वेरी नाइस वेरी नाइस। आप घर में पेपर आता है यस नो? प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग है तो सुप्रीम कोर्ट हैज गिवन जजमेंट फॉर अरेस्ट हो जाएगा। ये आएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट वाला जो सीबीटी है ये जीके में आएगा और किसी गाइडबुक में नहीं आएगा, ठीक है? जीके समुंदर है, इसका तैयारी नहीं किया जा सकता, तरीका बताया जा सकता है। अगर मुझे पूछना कि वो द सेकंड पर्सन ऑन द मून, तो किसी को नहीं मालूम होगा और रटना भी नहीं चाहिए, ठीक है? ये सब चिपको हुआ क्वेश्चन हो गया, आगे आगे नहीं आया तो कम नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर ये नहीं आया तो देयर इज अ सीरियस प्रॉब्लम। प्लीज वेदर यू आर टेकिंग एडमिशन योर वी मे नॉट बी मीटिंग एवर इन आवर लाइफ, जस्ट मैं लेकिन गारंटी दे रहा हूँ एंड यू कैन कम टू मी आफ्टर 4 ईयर्स इफ दिस इज स्ट्रॉन्ग, यू कैन क्रैक एनी कॉम्पिटिशन इन इंडिया। IAS के एग्जाम में IAS के एग्जाम में पहले देयर वाज ओनली 30% जीके, नाउ इट इज 66%। When it was 33%, पहले IAS एग्जाम में तीन पेपर होते थे, वन GS, मतलब दो पेपर GS, दो एक सब्जेक्ट सब्जेक्ट ए, दो दो पेपर सब्जेक्ट बी। तो जो अगर आप 10 साल पहले के IAS एग्जाम देखेंगे, you will see खाली IT वाले निकालते थे, IT वाले निकालते थे, क्योंकि
क्योंकि एक मैथ्स ले लेते थे, एक सिविल इंजीनियरिंग ले लिया, फिजिक्स ले लिया, वो उनका स्ट्रॉन्ग होता था, इट वाज वेरी इजी, 600 नंबर का पेपर होता था, 400 नंबर आ जाता था। हिस्ट्री ज्योग्राफी वाला बेचारा किताब रट पा रहेगा बट उसका 300 ऊपर नहीं आता था, कहां से कॉम्पीट करेगा मैथ्स से? टॉप स्कोरर्स ही सर वही होते थे, ड्रिलिंग और मैथ्स वाले होते हां क्यों? क्योंकि वो सब्जेक्ट ऐसे ले लेते थे, साइंस में हमेशा ज्यादा नंबर आएगा एक्सेप्ट सीबीएसई के एग्जाम में। लेकिन कंपटीशन में उन्होंने गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया यूपीएससी में, अब देयर इज ओनली 33% वेटेज फॉर द पेपर, 66% जीके हो गया है, वर्ल्ड हिस्ट्री ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स कल्चर म्यूजिक सब आ गया उसमें। अब बताइए सबको सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो गया, अब आए अब आप टॉप 20 में एक भी आईटी बच्चे को नहीं पाएंगे क्योंकि पढ़े नहीं। Even then, उसमें भी कॉन्ट है, CSAT उसमें देना पड़ता है, सिर्फ सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट किया जाए। Name an exam in India which does not have this. हो गया? चार साल से टॉपर्स 5-10 रैंक में MBBS वाले लोग आ रहे हैं और बिना MBBS का सब्जेक्ट किए हुए हिस्ट्री ले ले रहे हैं, एंथ्रोपोलॉजी ले रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। So, मैं बार बार बोलूंगा और 6 साल के बाद 5 साल के बाद मिलिएगा, प्लीज अंडरस्टैंड दिस इज नॉट एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन टू आंसर, ये आपके बेटा और बेटी के लाइफ में इसका 10% भी फर्क नहीं पड़ेगा कि उसने 10+2 में कौन सा सब्जेक्ट लिया था, लेकिन 90% फर्क पड़ेगा कि उसने कॉलेज कौन सा लिया था। Get a good subject in a useless college, कोई फायदा नहीं। Get any subject in a good college, ठीक है? Your task is done. आप घर पे 3 साल सो जाइएगा, कुछ मत करिएगा, कुछ भी मत करिएगा, आपका बेटा और बेटी हो जाएगा। Because वो कॉलेज में जो एक मोमेंटम बनता है ना पढ़ाई का, मैं बनारस में कैट का पढ़ाई करवाता था तो कभी कभी बहुत एक्सेस क्लास हो जाता था, जैसे ये क्लास है तो हम भी थोड़ा मक्कारी करते थे, आज टेस्ट है तो 2 घंटे का टेस्ट होता था, तो सबको हम टेस्ट बांट देते थे और टेस्ट बांट के जब कोई बनारस आता है टेस्ट बांट देते तो हम लंका घूमने चले जाते थे, कोटिंग वर्ड पी के आते हैं और क्लास शोर जीरो होता था, सबको पता चल जाता था कि सरकारी सभी क्लास में टेस्ट दे दिया इन्होंने, क्लास में खूब बात होती थी, टेस्ट में नो इन्विजिलेशन, नो कैमरा, नो सीसीटीवी, और जो दो दो दोस्त होते थे अलग अलग बैठ जाते थे, यार राइस ने टेस्ट दे दिया है अब इसमें करना है, बिकॉज गुड स्टूडेंट्स डोंट नीड सुपरविजन, वो आईआईटी के बंदे थे, उनको मालूम था कि दिस इज द लास्ट अटेम्प्ट ऑफ ये करियर बनना है, ये कॉलेज का मतलब होता है, यही विद्यापीठ के इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के धर्मा के ठमकवा के वो नहीं है आपके लिए। मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का पढ़ाऊं बट आई एम वेरी सॉरी टू से कि प्लीज डोंट थिंक फॉर दैट, बट मैं बीएचयू और जेएनयू को पढ़ाऊं, मुझे फर्क पड़ा, अगर 3 जगह से डिग्री लिया हूँ, बीएचयू, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी और जेएनयू, सो आई नो वॉट इज द डिफरेंस। जेएनयू में क्वालिफाई करने के लिए 15,000 लोगों के साथ हमको कॉम्पीट करना पड़ा था, मेरा रैंक 3rd आया था, ठीक है? तो गए, ये है सब तेज है, इलाहाबाद ने अंधों में कहा राजा थे, ठीक है? ये फर्क होता है, टीचर से कोई मतलब नहीं था, अपने आप में आपको इतना पश्चाताप और इतना वो खराब लगने लगे, सब दुनिया आपको आगे भागते दिखेगी, पेरेंट्स को हमको बोलना पड़ता है बस भी करो सो भी करो यार, टेक इट इजी, इट डज नॉट मैटर वॉट कॉमर्स के हैं कि बीसीए के हैं, वो कहां के हैं, इट डज नॉट मैटर। लेकिन टॉप न्यूज एंकर आप देखेंगे आईएमसी के होंगे या जामिया के होंगे, दीज आर ओनली टू टॉप। लॉयर्स में देखेंगे, अब कहीं जैसे लॉयर जो होते हैं कहीं 100 रुपये रोज भी नहीं कमाने में प्रॉब्लम आ जाता है और कुछ 10 लाख रुपए पर डे भी कमा लेते हैं, ज्यादा ही
ठीक है, लॉ करना है क्लैट दीजिए, ठीक है, बैंगलोर से पढ़िए या तो दलसल हैदराबाद से पढ़िए या दो तीन जोधपुर से पास करिए, इट इज ऑल्सो वेरी गुड, 5 years का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है। वहां मेरा एक पढ़ रहा है, वो लॉ पढ़ने के बाद इज अ टॉपर, अब लॉ नहीं करेंगे, क्या करें जा रहे आगे से, क्यों, क्योंकि उसने समर इंटर्नशिप जो है उसने एक डीएम के अंडर में कर लिया था, तो जब उसने देखा अरे ये आईएएस ये होता है, हम बेकार हैं लॉ कर रहे हैं, छोड़ दिया। नलसर से किया हुआ है, मतलब इंडिया का बेस्ट, जहां पर प्लेसमेंट 2 लाख से स्टार्ट होता है, अब वो आईएएस करने लगे और 2 साल के बाद 100% विल बी विद इन द टॉप 100। Why? Because college, exposure. तो आपका person perform, मैं अभी भी बोलता हूँ, parents को भी बोलता हूँ, person is known by the company he keeps. अगर संगत अच्छी है, पढ़ने वालों की है, वो अपने आप पढ़ते रहेगा. And this will only, इसका probability बढ़ जाता है if you get a good college. Good college means more competition, more number of good people coming. वहाँ पे भी नलायक होते हैं, मकान होते हैं, proportion कम होता है compared to that. So whether you are aiming, CUET important क्यों है, CLAT क्यों important है, ठीक है, NDA क्यों important है, it gets you to good. दिमाग वहाँ पे लगाइए, irrespective की क्या है, but कम से कम 80% 90% aim करिए class 12th में, because रिज्यूमे पे अच्छा आना चाहिए। अगर रिज्यूमे हमारे आ रहा है पढ़े हो बीयू से, लेकिन यार ये 62% मार्क्स कल में नहीं होता, तो वो एक दिमाग में खटका बन जाता है, ठीक है, व्हाट वेंट रॉन्ग, ड्रॉप क्यों मारे थे, लेट नॉट एनीवन आस्क एनी एम्बैरेसिंग क्वेश्चंस, दैट इज व्हाई दिस स्टार्ट्स टू मैटर। ये चार को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, ठीक है, और दिस टेक्स मैथ्स में जो इंप्रूवमेंट हम लोग ने देखा है, अगर ये 0 डे है और ये 300 डेज है, मैथ्स की इंप्रूवमेंट ऐसे होता है, क्वांट में, वर्बल एबिलिटी और जीके में ऐसे होता है, इट टेक्स टाइम बिकॉज़ इट इज नॉट फॉर्मूला ड्रिवन, ठीक है, जैसे कि मैंने ये क्वेश्चंस पूछने स्टार्ट किए, अभी तो ये क्लास 8 लेवल का है ऑलमोस्ट, अभी तो मैं कॉम्प्लेक्स कर सकता हूं क्योंकि कंपटीशन में एब्सोल्यूट मार्क्स डज नॉट मैटर, यू आर कॉम्पीटिंग विद पीपल, ठीक है, और डोंट थिंक कि उसको मैथ्स में इंटरेस्ट है या कॉमर्स में इंटरेस्ट है या कोई ऐसा चीज में इंटरेस्ट नहीं है। व्हाट आवर फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, कंप्यूटर साइंस, वो इज योर फेवरेट टीचर, आपका फेवरेट सब्जेक्ट, फेवरेट टीचर, वही अकाउंट सर, मैं ये बस प्रूफ करना चाहता था, इफ योर सन एंड डॉटर डज नॉट लाइक अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट, इट मींस ही डिड नॉट गेट अ गुड टीचर, योर फेवरेट सब्जेक्ट इज योर फेवरेट टीचर, ये 100% होता है, 101% होता है। So many people, जिनको डर लगता है या वो are afraid of maths, afraid of English, or afraid of accounts, or whatever subject, it is because that teacher did not create an interest. वो ट्यूशन में बिजी था, जहाँ में बिजी था, not वो incompetent था. Simple as that. That is why the best teachers now don't go to schools, and school का standard कम हो रहा है. जितना पढ़ाई होता, that is why you need tuitions. So I don't want to pass the judgments on the school system or teacher, that is not my syllabus, but the syllabus jo hai, ki please have faith in your son and daughter. Don't be too much pressure. Agar aap humse definitive answer chahte hain ki science zyada achha hai, ki commerce zyada achha hai, ki humanities, I'm telling you, I don't know. Just get into a good college. If you are sure what you want to do, get into the top. Ab, कॉमर्स दे रहे हैं तो LSR में जाइए, SRCC में जाइए, ठीक है, देन हो सकता है SRCC को जाकर कुछ और मन हो जाए, तो SRCC वाला कुछ और मन करेगा तो कर लेगा, ठीक है, वो पूर्वांचल यूनिवर्सिटी वाला नहीं कर पाएगा,
उसने आधा साल तो यूनिवर्सिटी बंद रहती है, तो बाढ़ रहता है, या तो गुंडई होती है, या तो नेतागिरी होती है, क्या होता है, क्या होता है, आई डू नॉट नो. ठीक है, अब एसआरसीसी का बंदा हुआ तो वो डिबेट के लिए स्टीफंस जा रहा है, वहां पे दूसरा लेवल होता है. इस शब्दों में मुझे समझा पाने बहुत मुश्किल होगा कि व्हाट डज क्वालिटी मीन, एंड व्हाट डज द क्वालिटी ऑफ इंटरेक्शन मींस. एंड बच्चों में ये एबिलिटी होती है कि जब अच्छा कंपटीशन होता है या जो अच्छे पीयर ग्रुप होता है तो उनके रोल मॉडल्स वो होने लगते हैं. ठीक है, तो वो आपको उनको बताने की जरूरत नहीं, दे विल फॉलो दैट. इंफीरियर कॉलेज में जाएंगे तो इंफीरियर रोल मॉडल्स हो जाते हैं. तो आई होप आई हैव बीन एबल टू आंसर सर्टेन क्वेश्चंस, कुछ इसमें छूटा नहीं है आई होप. सर मैम, have I been able to answer some certain things? अपने आप में BCA कुछ नहीं है, BCom कुछ नहीं है. अगर प्रोग्रामिंग में बनना स्ट्रॉन्ग है निकल जाएगा, क्योंकि अब हम तो देख रहे हैं, घर पर ही देख रहे हैं, ऑल इंटरव्यूज आर ऑनलाइन एंड दे हैव मेड इट ओपन. और वो इंटरव्यूज आदमी लोग नहीं ले रहे हैं, मतलब पर्सन लोग नहीं ले रहे हैं, इट इज ऑल बॉट्स. ठीक है, तो वो AI ML ड्रिवन होता है. तो दे कम टू नो, प्रोग्रामिंग के लिए बीटेक इंपॉर्टेंट है या बीसीए के थ्रू जाना चाहिए? बीटेक करते जाइए, बीटेक करते जाइए. आप इसलिए कह रहे हैं ना, इसलिए कह रहे हैं, बहुत सिंपल तरीका है, इट इज वेरी गुड इन प्रोग्रामिंग, यू लाइक टू एमएस अब्रॉड, ठीक है, देन यू विल बी डिस्क्वालीफाइड बाय बीसीए. आगे के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा. नौकरी की हम बात नहीं कर रहे, नौकरी बहुत छोटा चीज होता है. ठीक है, नौकरी तो मिली जाएगी प्रोग्रामर अच्छा है तो, लेकिन जहाँ थोड़ा सा एफिशिएंट बढ़ेगा तो उसका जो पीयर ग्रुप है वो $140,000 कमा रहा है और ये 15 लाख में फंसा हुआ है. तो ये कहेगा यार अभी तो डिग्री ले लें, डिग्री लेने जा रहे हैं तो यार ये क्वालिफिकेशन ही नहीं है, तो हम क्यों उसको डिप्राइव करें. एक टाइम था कि MCA था, MCA वॉज बेटर देन बीटेक, लेकिन ये प्रॉब्लम्स आने लगे उसमें. उनसे बोला कि तुम्हारे खाते में कितना पैसा जा रहा है वो बताओ. उसके पहले हम देखेंगे कि यार पोटेंशियल है कि नहीं. ठीक है, तो आई विल नॉट टेक एक्सेप्शंस एज अ रोल मॉडल. ठीक है, यूएस में तो डिग्री की जरूरत भी नहीं होती है. नहीं, गलत कुछ नहीं बोल रहे हैं. नहीं देखिए, फिर से डोंट इसे पढ़ाना हो रहा है. नहीं, आई एम नॉट सेइंग दैट. गेट अ गुड कॉलेज, देन डू प्रोग्रामिंग right, and then see what happens. Because even in that area, AI ML is not even हो रहा है. और video apologies ये गलत बात है सोचना कि हमने गलत किया वो किया. Just get a good college first. Don't अगर हम आपको बता दें video में ज़्यादा पैसा है तो वो छोड़वा देंगे. ऐसा क्यों कर रहे हैं? हम तो बता रहे हैं दो लोग छोड़ रहे हैं और इंडिया के बेस्ट कॉलेज पढ़ रहे हैं.
है ना, वो सबसे अच्छे लॉ से पढ़ा करा वो लॉयर नहीं बनेंगे। तो और ये हिम्मत तभी हो रही है बोलने की जब उसको मालूम है कि उसको फेल हो जाएगा, ये तो है ही है। और ये इसलिए है तो कहीं पे भी जाएंगे कि हम नलसर से पढ़े हैं तो वो तो डिग्री दे देगा, मतलब वो नौकरी दे देगा। लेकिन जिसके पास डिग्री नहीं ना है उसको रोज बताना होगा कि आई एम गुड एट प्रोग्रामिंग, हम अच्छे हैं। कैसे मालूम अच्छे हैं, क्या की हो जाए अच्छे अच्छे हो, ठीक है। अगर तो इसी क्लास में बोल देना कि ये बीकॉम बीसीए का डिग्री है और ये आईटी दिल्ली से बीकॉम मैसेज उसको ने तो इसको लिया हुआ, ये अच्छा ही होगा। वो हो सकता है कि ये वाला अच्छा हो, तो आप कितने लोगों को समझाते जाएंगे कि आई हैव नेचुरल टैलेंट, ठीक है। और आप कितने लोग बताएंगे सब, तो उसको तो 5 करोड़ मिलता हो तो कुछ नहीं किया, हमको कहीं नौकरी दे रहे हैं। अरे यार इतना टाइम नहीं है, सबको हम करेंगे। आप नमूना लेके ही गेहूं खरीदते हैं, आप एक्सेप्शनल लेकर नहीं करते हैं बगल में अच्छा खेती हो रहा है। तो दैट इज व्हाई यू गो फॉर ब्रांड्स। सो गो, डोंट, आई विल नेवर से यू हैव मेड द रॉन्ग चॉइस, बट आई विल जस्ट से दैट लेट योर चाइल्ड गो टू अ गुड कॉलेज, डोंट डू रिवर्स गियर, ऑलवेज ड्राइव इन फ्रंट गियर। नहीं, अभी तो कोई डर नहीं हुआ है, बिकॉज़ यार कॉलेज में जा रहे हैं, लेवल होने के बाद में पीछे का रिवर्स गियर है। हाउ डू यू नो प्रोग्रामिंग के लिए यू हैव टू डू पीसी। और ये होता है कि जो प्रोग्रामिंग चल रहा है ना, पेंडेमिक में ऑफर्स और रिवोक रिसाइन हो गए थे, ठीक है। आईटी इंडस्ट्री तो फिर ऑफिस ही है, बट लेकिन ग्रोथ अगर किसी की हुई है, फाइन सर, फाइन, आई डोंट वांट टू डिस्कस ऑन दैट, यू मे बी राइट, बट आई एम टॉकिंग अबाउट जनरल थिंग्स। अभी जो एजेंडा हम लेके चल रहे हैं जिसमें मेजॉरिटी लोग हैं, आई विल नॉट बी एबल टू कमेंट ऑन इंडिविजुअल केसेस, बट बाय एंड लार्ज आई विल ऑलवेज एडवाइस एवरीवन to make these areas strong, number one. Number two, अगर वो भी ले लिया है उसका भी मैं रास्ता आपको बताऊंगा, ठीक है। देर आर मेनी यूनिवर्सिटीज दैट आर ऑफरिंग ऑनलाइन डिग्रीज एंड वो हैव अ वेरी हाई, उनका $2,000-3,000 फीस है, वहां से भी करना जरूरी होता है। हमारे घर पे लोग कर रहे हैं, जैसे MIT कर रहा है, तो यूएस के इंडस्ट्री उसमें जो होते हैं उन डिग्री से बहुत वैल्यू होता है कि सर्टिफिकेशन कोर्सेज आपने कितने किए और कहाँ से किए हैं, ठीक है। उसका नगर इंडिया में उसको मूव करके बोल रहे हैं, ठीक है। तो वो हम लोग वन टू वन जब बात करेंगे तो वो कर लेंगे, अदरवाइज वो पूरा डिस्कशन दूसरे रास्ते चला जाएगा। बट द पॉइंट इज बीकॉम कर करने दीजिए, उसके बाद वी विल टॉक अबाउट इट कि वेदर वी आर गोइंग फॉर बीसीए प्लस वन एडिशनल थिंग और वेदर वी आर डूइंग दिस और व्हाट आर वी डूइंग। बट if he doesn't go to a good place, he will never have an ambition. Good places produce ambitious people. And what are the sample of questions? GK ka, English ka, we quant ka bhi kar sakte hain. Abhi time nahi hai, theek hai? Wo hum log karenge baad. I hope I will be able to answer majority of the questions and think long term. Don't think next year kya karna hai. Have a longer vision. Agar aapke paas vision hi nahi hai, आप छोटे छोटे चीज अच्छे करते चले जाएंगे, बट दैट डजंट मेक अ डिफरेंस। कभी मत बोलिए पहले 12th कर लो तो पहले 10th कर लो, नो, आई हैव टू गो हियर, दिस इज वेयर यू शुड बी आफ्टर 2 years, नाउ रिवर्स इंजीनियरिंग करके करो, उसके लिए हमको क्या करना है, सिंपल एज दैट। अगर क्लास 12th का मार्क्स नहीं ले जा रहा है तो हमारे को सर ने बोला ये सब चीजें है, एम आई, वॉट इज माई कंफर्ट लेवल, एंड इफ माई कंफर्ट लेवल इज नॉट देयर देन वॉट डू आई नीड टू डू, simple as that. Anything else, sir? आपको query को solve कर पाए? And please कम से कम घर पे paper लेना start करिए, केवल एक मैम ले रही हैं और कोई जो एक हिंदू पेपर या हिंदुस्तान टाइम्स एक्सप्रेस, हाँ प्लीज लेना स्टार्ट करिए और सबके साथ बैठ के पढ़ना स्टार्ट करिए, वेरी नाइस सर, बट उसको लेके बच्चों के सामने पढ़ना स्टार्ट करिए। आप बोलेंगे, आप इंटरेस्ट दिखाएंगे तो बच्चे भी दिखाएंगे, बिकॉज ये जो जीके वाला चीज है ना, ये कोचिंग से नहीं दूर होता है, वो हम लोग क्लास केवल रिविजन करा सकते हैं। रोज कम से कम 3-4 अच्छे न्यूज, 3-4 टर्म्स, अगर सबको मालूम है सेंसेक्स क्या होता है, बट अभी पूछ लें सेंसेक्स कहाँ था, क्या होता है, किसी को नहीं मालूम होगा। तो अगर जैसे आपके आप फाइनेंस के हैं या कॉमर्स के हैं, पेरेंट्स को मालूम है, बात कर लीजिए, व्हाट इज सेंसेक्स बाय द वे, सेंसेस को दराय का क्या होता है, सबको मालूम ऊपर नीचे हो रहा है, नहीं मालूम शायद नहीं, एनएससी बीएसई स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेस,
आने तक आना। अब एक क्वेश्चन आ गया, बीएससी का है, मैम दो तीन पेपर लेती हैं, ठीक है, गुड, ठीक है, बीएससी का है, बॉम्बे का सेंसेक्स है, दिल्ली का निफ्टी है, नेशनल का ये है, अब उसके हम अंदर जाएं कि हाउ मेनी स्टॉक्स आर देयर इन सेंसेक्स, यू शुड नो, आईटी, फार्मा, नंबर मैंने पूछा सर, ये सब देखो जीके क्वेश्चंस ऐसे ही होंगे, अब ये इसके लिए गाइड बुक पढ़ना जरूरी नहीं है, ऐसा करते जाइए छोटे छोटे चीज, हैव द एंड विजन इन माइंड, वेदर ये टारगेट्स आप यहां पे करना स्टार्ट करिए कि 5 इयर्स डाउन द लाइन इफ आई हैव टू क्रैक दिस एग्जाम व्हाट डू आई नीड टू डू, एंड ब्लाइंडली कह लीजिए सर ने अगर बोला है गेट इनटू द टॉप 3 कॉलेजेस ऑफ दिल्ली, डू दैट, इट विल मेक योर, इट डज नॉट गारंटी एनीथिंग बट इट मेक्स द जर्नी मच इजीियर, थैंक यू सो मच सर, इफ देयर एनी अदर क्वेश्चन आई एम स्टिल अवेलेबल, इवन इफ आई हैव आफ्टर आंसर्ड 80% ऑफ द क्वेश्चंस आर देयर, थैंक यू।